क्या आपको पता है दुनिया की सबसे तेजी से बढ़ती इकोनॉमी में इंडिया का नाम सबसे ऊपर क्यों है? इसका सीधा संबंध इंडिया के ग्लोबल रोल से है, जो तेजी से बदल रहा है। आज इंडिया सिर्फ एक बड़ा मार्केट नहीं है, बल्कि ग्लोबल सप्लाई चेन्स और टेक्नोलॉजी इनोवेशन का एक की प्लेयर बन रहा है। हमारी युवा आबादी, बढ़ता डिजिटल अडॉप्शन और गवर्नमेंट की रिफॉर्म्स इसे और मजबूत बना रही हैं। दुनिया की बड़ी कंपनीज इंडिया को ग्रोथ का अगला इंजन मान रही हैं। फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स लगातार बढ़ रहे हैं, जो हमारी इकोनॉमी और स्टॉक मार्केट के लिए बहुत पॉजिटिव सिग्नल है। इंडिया का ग्लोबल इन्फ्लुएंस बढ़ने का मतलब है आपके लिए भी इंडियन मार्केट में ग्रोथ और इन्वेस्टमेंट के नए अवसर खुल रहे हैं। इंडिया का ग्लोबल इकोनॉमिक रोल सिर्फ बढ़ नहीं रहा, ये आपके फाइनेंशियल फ्यूचर के लिए नए रास्ते खोल रहा है।